हजरत अली रजी अल्लाह ताला उन्होंने इरशाद फरमाया, सिर्फ दो लोग आपको सही तरह समझ सकते हैं, एक वो जो आपके हालात से गुजरा हो और दूसरा वो जो आपसे शदीद मोहब्बत करता हो। तवक्को हर दिल के दर्द की जड़ है। दोस्त, किताब, रास्ता और सोच अगर गलत हों तो गुमराह कर देते हैं। दुआ एक वाहिद ऐसी चीज है जिसको नसीब पर भी फजीलत हासिल है। खामोशियों को समझना सीखो, क्योंकि इनमें सच होता है, झूठ नहीं। जिंदगी में सादगी अपनाओ। जितनी सादा तुम्हारी जिंदगी होगी, इतनी परेशानियां कम होंगी। सुनो, परेशान ना हुआ करो, अल्लाह है ना। मेरा रब वो है जो रूह के अंदर की अजियत को भी जानता है। तुम लाख खूबसूरत सही, ईमान नहीं तो कुछ